आज दोस्तों जब मैं मिनी जू में पहुंचा तो मेरी नजर अचानक से बजी के केज पर पड़ती है। मैंने देखा कि इस केज में तो कुछ हिलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ तो एक बजी का बच्चा नीचे पड़ा हुआ है। फिर मैं जल्दी से इस केज को खोल लेता हूँ और मैं देखता हूँ कि ये बजी का बच्चा ऊपर से नीचे गिर गया। इसे जरूर इसकी माँ ने नीचे फेंक दिया होगा, क्योंकि माँ कमजोर बच्चे नहीं पाल पाती। फिर मैं जल्दी से जाकर इसे मम्मी को दिखाता हूँ। मम्मी कहती है जाकर जल्दी से चेक करो ये किस मटकी से नीचे गिरा है। दोस्तों ऊपर वाली दोनों मटकी में ही 4-4 5-5 बच्चे थे, जिस बात से ये तो कंफर्म हो गया कि ये इसी मटकी से नीचे गिरा है। अब दोस्तों अगर मैं इसे वापस रख भी दूंगा तो इसकी माँ इसे दोबारा फेंक देगी, इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं इस बच्चे को लंबू की मटकी में रख दूंगा।